नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे मिनी ब्लॉग में फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसी जानकारी देता हूं जो शायद आप लोगों को पहले से पता हो, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता है उनको बता दूं कि जो ये देसी मुर्गियां या चिक्स होते हैं, एक बार समझदार होने पर ये वहीं पर आराम करते हैं जहां पर कोई अपनी जगह चुन लेते हैं और ये दाना पानी खाना खाने के बाद ऊपर ही आराम करने इनको पसंद होता है। और यह कोई जगह चुन लेने के बाद मरते दम तक या जब तक उनका कोई स्थान चेंज नहीं हो जाता तब तक उसी जगह पर आराम करते हैं। शायद यह जानकारी आप लोगों को पता होगी, लेकिन जिनको नहीं पता है मैं उनको बताना चाहता हूँ। अगर आप हमारे वीडियोज़ में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और आपको चिक्स के मामले में कोई जानकारी है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। तो मिलते हैं आने वाले अपने नए ब्लॉग में।